जुकाम का घरेलू इलाज। शहद और अदरक का रस एक एक टेबलस्पून मिलाकर सुबह शाम पीने से जुकाम ठीक हो जाता है। एक बड़ा चम्मच अजवाइन को थोड़े से सेंधा नमक के साथ मिलाकर गुनगुने पानी के साथ फाँक लेने से जुकाम दूर हो जाता है। हल्दी और दूध गर्म करके उसमें गुड़ मिलाकर पीने से जुकाम, कफ व बदन दर्द राहत मिलती है। गुड़ को काली मिर्च के साथ मिलाकर पानी में उबालें और चाय की तरह गरम गरम पिए। पान के 2-4 पत्ते चबाने से सर्दी जुकाम में आराम मिलता है।